क्या हुआ भाई? भाई भाई मैं अब नहीं हो सकता। अबे ओए चल बाहर चल। हेलो गाइस, तो हम यहाँ पे फंस गए हैं दोनों। देखो यहाँ दूर दूर तक कोई है नहीं और यहाँ पे सुनाई देता है कि थोड़ा भूतों का कोई चक्कर है। तो अब बताओ हम क्या कर सकते हैं। यहाँ पे जगह जाने की तो है नहीं कोई, तो जरा आगे जाके देखते हैं। एक रास्ता दिखा है हमको, देखो ये जाता हुआ। आइए। यार यहाँ चल हम फंस गए ना। हाँ यार मेरे को भूतों की आवाज भी आ रही है, खतरनाक खतरनाक। अबे डरा मत यार, डराएगा तो मैं कैसा आगे यार बढ़ूं? तू ही जा, मैं नहीं जा रहा यार। अबे नहीं यार, चलना पड़ेगा, साथ में तो जाएंगे ही। मैं अकेले क्या करने जाऊंगा? अबे यार यहाँ पे कोई दिन भी चल रहा है आसपास में। अब देखते हैं यार क्या कर सकते हैं। देखिए इतना दूर दूर तक सिर्फ पानी पानी दिख रहा है। मैंने सुना इधर मर्डर भी हुआ है कितने लोगों का। अबे ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ होता है तो यहाँ पे निकले देखते हैं। यार मेरे को थोड़ा कहीं मैं ना फंस जाऊं। अबे नहीं यार तू डर मत, हम दोनों साथ में चलेंगे, आराम से मजे करते हैं। पता नहीं यार, कुत्ते भौंकने लग गए यहाँ पे तो। कैसे खड़ी है ये? भाई भाई ये कैसा खड़ा है? चलो देखते हैं आगे। देखो क्या है पूरा ये तुमको दिखता है यार यहाँ पे। एक बंदा बैठा है यहाँ पे, एक बैठा है। देखते हैं यहाँ पे कोई बैठा हुआ है, देखो उसको। भाई अंदर कहाँ जा रहे हो भाई? अंदर भाई अंदर यहाँ पे हमको थोड़ा खबर भाई मिली। यहाँ ये जगह बैंड है भाई, यहाँ से किसी से परमिशन ली भाई तुमने? नहीं भाई, ये तो हम बस देखने के लिए आए थे। भाई यहाँ पे पूरी फैमिली की मौत हुई पड़ी है भाई, आप यहाँ से जा सकते हो। भाई यार एक बार बस। भाई भाई यहाँ पे बहुत डेंजर है भाई, वहाँ पे आपने बोर्ड नहीं पढ़ा? हाँ भाई हम देखा तो, लेकिन उसमें कोई लिखा दिखा नहीं भाई। भाई नहीं नहीं, यहाँ पे भाई जगह अलाउड नहीं है। एक बार भाई ट्राई कर ले। नहीं नहीं भाई, बिल्कुल ट्राई नहीं करना भाई, यहाँ पे जाओ भाई, आप जा सकते हो। बस यार एक बार बस नहीं try- नहीं भाई बिल्कुल नहीं यार, भाई ये please जगह यार, बोलना डेंजर है यार। भाई। जान दो यार, नहीं थोड़ा नहीं सा, भाई बिल्कुल थोड़ा नहीं भाई, आगे जाने छोटे दो। भाई यार। नहीं भाई, आगे फैमिली की पूरी। एक बार अरे try भाई करना। भाई देखो भाई, जैसी आपकी मर्जी भाई, मेरा यहाँ पे बताना भाई, खत्म बात भाई, तुम जा सकते हो अब यहाँ से ठीक भाई। है, कोई बात नहीं भाई, देख लेंगे हम। भाई भाई अंदर जरा हमको देखना था। भाई यहाँ पे फर्स्ट गार्ड नहीं मिलेगा तुम? नहीं भाई कौन था? वो मिला था अभी कोई, अरे वो गार्ड थे वो। फर्स्ट गार्ड था वो? अरे भाई यार तुमने उन्होंने बताया मना नहीं यहाँ किया। पे? भाई यार रहने दो यार, हमको एक बार बस घूमना है। भाई घूम जाओगे पूरी दुनिया में यार। यहाँ पूरी भाई यार बस एक बार ट्राई एक पूरी फैमिली जल के मरी यहाँ पे। है। फर्स्ट गार्ड को मैंने फोन लगा दिया। एक बार भाई बस ट्राई कर लेते थे। सीनियर है हमारे। अरे हट जाओ। आओ चलते हैं। भाई यार ये सही में डरावना है बे। भाई आगे कुछ दिख रहा है मेरे को। आगे मेरे को भी कुछ दिख रहा है, सफेद सफेद। भाई चल। आज चल रहे हैं भाई। वो कुछ तो है यार यहाँ। भाई अंदर आ जाओ। बोल स्टार्ट होली। चला अंदर चल रहा है। भाई मेरे को बची मोड़ी है। भाई क्या मेरे हुआ भाई? सांस अटक रही है। भाई भाई मैं अब नहीं हो सकता। अबे सांस अटक रही है। ओए चल बाहर चल।